हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। सो गाइस, सुबह सुबह मैं निकल गई थी मंदिर के लिए। सबसे पहले मैंने करी थी थोड़ी सफाई, फिर मैं चढ़ाने लग गई थी जल भोलेनाथ जी पे। देन गाइस मैं घर पे आई तो मैंने अपने फेस में लगाया थोड़ा फेस पैक, फिर मैंने करा थोड़ा कपड़ों को फोल्ड। तो गाइस सारे कपड़ों को फोल्ड करने के बाद मैं निकल गई थी दुकान के लिए। तो गाइस सबसे पहले मैंने करी थी थोड़ी सफाई, फिर मैं करने लग गई थी पूजा। तो गाइस पूजा करने के बाद मैं चेक करने लग गई थी मनी प्लांट, तो थोड़ा डैमेज हो गया था। देन गाइस हमारे आ गए थे कस्टमर, तो थोड़ा कस्टमर को डील करने के बाद मैं खेलने लगी थी इस बच्ची के साथ। तो बच्ची बहुत ज़्यादा प्यारी थी, साथ में अपने लाई थी डॉग। देन गाइस मैं करने लगे थे अपना टचअप, क्योंकि शाम हो गई थी, मेरे को जाना था घर। देन गाइस रास्ते में मैं ला रही थी अंकल जी को, तो रात काफ़ी हो गई थी। देन गाइस मैं आ गई